तो हेलो गाइस, मेरे पास ये है एक लिथियम सेल। तो आप देख सकते हैं। तो चलो इसको खोलते हैं। तो मैं अभी इसको खोल रहा हूँ, आप देख सकते हैं। तो मैं गाइस इसको यहाँ से खोलूँगा। तो चलो जल्दी से खोलते हैं। तो मैंने इसको खोल लिया है, आप देख सकते हैं। चलो इसको